أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم Dear students, السلام عليكم Today we are going to continue our previous lecture اور جب ہم پے بیک پیریڈ کر رہے تھے سب سے پہلے we talk about the capital budgeting techniques we use these techniques to select the most appropriate project which increase the value of the firm. Basically, value of the firm کا مطلب یہ ہے shareholder wealth کو increase کرے. ہم نے ایسے projects کو select کرنا ہے. اس کے لیے ہم کچھ methods کر رہے ہیں اور آج ہم ان کی continuation کریں گے. Payback period ایک ایسا method تھا کہ اس کے اندر جب آپ کسی بھی project میں کسی بھی چیز بڑے project میں invest کرنے لگتے ہو تو اس میں آپ سب سے پہلے اس کی initial investment کرتے ہو. سو انیشیل انویسٹمنٹ جب آپ اس میں کرتے ہیں تو ہم لوگ وہ ہمارا مائنس میں جاتا ہے کیش فلو اور فیوچر میں ہمیں اس سے پھر انکم ہوتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کتنے عرصے میں ہم اپنی انیشیل انویسٹمنٹ کو کور کر لیتے ہیں, مطلب اپنا جتنا ہم نے خرچہ کیا تھا پروجیکٹ کے اوپر وہ کتنے عرصے میں ہم ریکور کر لیتے ہیں, وہ ہمارے پاس پے بیک پیریڈ میں آ جاتا ہے. اور لاسٹ ٹائم ہم نے اس کے اوپر ڈسکشن کی تھی, سمپلی ہم جو ہے نمبر آف پیریڈز دیکھتے ہیں اور اس سے ہم لوگ جو ہمارا کیش فلو ہے اس کو جو ان فلو ہے اس سے ڈیوائڈ کر کے ہم لوگ نکال لیتے ہیں اپنا کہ کتنے سالوں میں یا سال کے درمیان میں وہ کب جو ہے وہ ریکور ہو جاتا ہے, دو سالوں میں, تین سالوں میں, چار سالوں میں. اچھا, پے بیک پیریڈ جو ہے بہت زیادہ استعمال ہونے والا میتھڈ ہے کیونکہ عام لوگ بڑا ہی سمپل ہے, آرام سے کوئی بھی اس میتھڈ کو یوز کر سکتا ہے. So the popularity deserved from the computational simplicity and intuitive appeal. Usme the by measuring how quickly the firm recovers its initial investment, the payback period is also give implicit consideration to the timings of the cash flow, therefore to the time value of money. Aur ye bata deta hai kitni jaldi aap apni investment ko cover kar lete hain, aur payback period ye bhi bata deta hai ki hum log کتنی عرصے میں اپنے کیش فلو کو ٹائمنگ کو بھی کنسیڈر کرتا ہے, ٹائم ویلیو آف منی کو بھی کنسیڈر کرتا ہے اس کے اندر, لیکن کمپلیٹ ٹائم ویلیو آف منی کو کنسیڈر نہیں کرتا. وہ تھوڑے سے اس کے کانز میں آ جائے گا, دیز آر دا پروز ہیئر. سو بیکاز اٹ کین بی ویوڈ ایز اے میئر آف رسک ایکسپوجر, مینی فرمز یوز دا پے بیک پیریڈ ایز دی ڈیسیجن کرائٹیریا اور دا سپلیمنٹ ٹو دا ادر ڈیسیجن ٹیکنیکس. سپلیمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ دوسری ڈیسیجن ٹیکنیک جو آج ہم لوگوں کا آبجیکٹیو ہے, ان ڈیسیجن ٹیکنیکس کے ساتھ بھی ہم ان کو اس کو استعمال کر لیتے ہیں اس ڈیسیجن کرائٹیریا کو. اور یہ رسک ایکسپوجر کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہے کہ مطلب جو پروجیکٹ جتنی جلدی ریکور ہوگا اتنا اس کا جو ہے وہ آرام سے ہم وہ کور کر لے گا, ہمارا ریٹرن بھی زیادہ ہوگا اور رسک بھی زیادہ ہوگا بیسیکلی. اور جو پروجیکٹ آرام سے ریکور کرے گا اس کا بھی ہمارے پاس جو ہے رسک ایکسپوجر جو ہے ایک قسم کا آ جائے گا. بہرحال سمپلی اگر ہم اس کے پروز کی بات کریں تو یہ بڑا سمپل ایویلیویٹنگ میتھڈ ہے, آرام سے ہم پروجیکٹ کو سلیکٹ کر لیتے ہیں. کوئی لے مین بھی اگر نیا کسی انویسٹمنٹ میں انویسٹ کر رہا ہے اس کے لیے بھی اس میتھڈ کو استعمال کرنا اتنا مشکل نہیں ہے. جو اس کی ویکنیس ہے اس میں یہ ہے کہ پے بیک پیریڈ جو ہے از میئرلی اے سبجیکٹیو ڈیٹرم, مطلب اس میں ایک قسم کا سبجیکٹیوٹی آ جاتی ہے کہ ہم لوگ کتنے عرصے میں ریکور کر رہے ہیں. موسٹلی ہم لوگ ان کا ایسٹیمیٹڈ فیوچر کیش فلوز ہمارا ایسٹیمیٹ کرتے ہیں تو اس بیس پہ ہم ڈیسیجن میکنگ کر لیتے ہیں. لیکن اس کے اندر ہم ڈسکاؤنٹنگ میتھڈ جس سے ویلتھ میکسیمائزیشن کا گول اچیو ہوتا ہے, مطلب آپ لوگ فیوچر کیش فلو اس کے ڈسکاؤنٹنگ کرتے ہو, اس کی پریزنٹ ویلیو فائنڈ کرتے ہو, پھر آپ پے بیک پیریڈ کو ہے جو فائنڈ کرتے ہو, تو اس میں یہ تھوڑا سا ویک ہو جاتا ہے. اس کی ایک ویکنیس یہ بھی ہے کہ یہ اپروچ جو ہے یہ سارے ٹائم کو پورے ٹائم کو کنسیڈر نہیں کرتا, یہ صرف اتنے ٹائم پیریڈ کو کنسیڈر کرتا ہے جتنے ٹائم پیریڈ میں ہم اپنی انیشیل انویسٹمنٹ کو ریکور کر لیں گے, اس کے بعد والے کیش فلوز کو یہ کنسیڈر نہیں کرتا, جو ایک بہت بڑی ویکنیس ہے. ہو سکتا ہے کچھ پروجیکٹ جو ہیں وہ سلو سٹارٹنگ ہوں, وہ شروع میں تو آپ کو کم ریٹرن دے رہے ہوں لیکن بعد میں جا کے وہ بہت زیادہ ریٹرن دیں, تو یہ جو پے بیک پیریڈ ہے یہ ان پروجیکٹس کو میں بھی ریجیکٹ کر دیں, کیونکہ وہ جو پروجیکٹ ہیں جو سلو سٹارٹرز ہیں وہ شروع میں تو آپ کو ریٹرن دیں گے ہی نہیں, تو اس سے ٹائم جو ہے آپ کا ضائع ہوتا رہے گا, ٹائم آپ کا بڑھتا رہے گا, لیکن فیوچر میں جا کے وہ بہت زیادہ آپ کے لوکریٹیو پروجیکٹس ہو جاتے ہیں. تو تھرڈ ویکنیس یہ ہے کہ وہی میں نے جو یہ بات کی کہ ایک تو یہ پورے ٹائم ویلیو آف منی کو یہ کنسیڈر نہیں کرتا, ویکنیس اپروچ فیل ٹو ٹیک فل انٹو اکاؤنٹ دا ٹائم فیکٹر,
उसको नहीं कंसिडर करता, और उन कैश फ्लोज को कंसिडर नहीं करता जो आपके पे बैक पीरियड के, मतलब इनिशियल इन्वेस्टमेंट कंप्लीट होने के बाद वाले कैश फ्लोज हैं। ये आगे जाके मैं एग्जांपल में भी आपको बताऊंगा कि कैसे वो उनको कंसिडर नहीं करता। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर हम लोग क्या डिसीजन मेकिंग करेंगे, सिंपल है कि हमारे पास दो इन्वेस्टमेंट्स हैं और दोनों प्रोजेक्ट्स के अंदर हम लोग $50,000 इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो इनिशियल कैश फ्लो हमारा $50,000 है, पहले साल में प्रोजेक्ट गोल्ड के अंदर हम 5,000 रिकवर कर रहे हैं, दूसरे साल में तो 2 सालों तक हम 10,000 रिकवर कर रहे हैं, तीसरे साल एकदम हमने 40,000 रिकवर किए। तो इसका मतलब 3 सालों में हमने अपनी इनिशियल इन्वेस्टमेंट को क्या कर लिया, कवर कर लिया। इसका पे बैक पीरियड भी 3 साल है, ठीक है। तो ये टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसिडर नहीं कर रहा, ठीक है, टाइम वैल्यू ऑफ मनी को एज सच कंसिडर नहीं कर रहा ये। अब इसके अंदर आपके पास जो है ये आ जाता है दूसरा प्रोजेक्ट जिसमें स्टार्ट ही बहुत अच्छा है, कि सिल्वर के अंदर आपको पहले ही $40,000 जो है वो पहले साल में मिल जाते हैं और बाकी 2 सालों में आपको 10,000 रिकवर करता है। लेकिन इसमें भी अगर आप देखें तो ये प्रोजेक्ट और ये प्रोजेक्ट अगर पे बैक पीरियड का मेथड आप यूज करेंगे तो दोनों प्रोजेक्ट में आपका पे बैक पीरियड सेम है, ठीक है, इन डिफरेंस होगा। आप कोई भी प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर लें आपको उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दीज बोथ प्रोजेक्ट्स आर एक्सेप्टेबल अंडर पे बैक पीरियड। इसके बाद हमारे पास दो मजीद प्रोजेक्ट्स आ जाते हैं। अब इन प्रोजेक्ट्स के अंदर कैश फ्लोस को कंसिडर नहीं कर रहा पे बैक पीरियड, ये भी इसकी वीकनेस है बहुत बड़ी। अब प्रोजेक्ट एक्स है और प्रोजेक्ट वाई है, दोनों प्रोजेक्ट्स के अंदर हमारी जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है वो $10,000 है, ठीक है। तो अब हम लोगों को ये तो हमारा आउटफ्लो है, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारा इनफ्लो जो है, ऑपरेटिंग कैश इनफ्लोज जो है उसको हम कंसिडर करते हैं। तो ये हमारे पास कैश इनफ्लोज आ रहे हैं, ठीक है, 5,000, 5,000, 1,000। हमने 2 सालों के अंदर अंदर अपनी अमाउंट रिकवर कर ली, ठीक है, मतलब 10,000 हमने जो इन्वेस्ट किया था वो हमने 2 सालों के अंदर अंदर रिकवर कर लिया। तो पे बैक पीरियड जो है वो 2 सालों का मेरे पास आ गया। जबकि प्रोजेक्ट वाई के अंदर क्या हुआ, पहले साल में हमने 3,000 रिकवर किया, दूसरे साल में 4,000 रिकवर किया, 2 सालों तक हमने 7,000 रिकवर किया, तीसरे साल में हमने 3,000 रिकवर किया। तीसरे साल तक हमने 3,000 रिकवर किया यहाँ पे, ठीक है। जब हमने 3,000 रिकवर किया है तो हमारे पास जो पे बैक पीरियड आया है वो हमारे पास आया 3 साल, ठीक है। अब अपेरेंटली अगर हम सिर्फ पे बैक पीरियड वाले मेथड को यूज करें प्रोजेक्ट्स को सिलेक्ट करने के लिए तो हमारा प्रोजेक्ट एक्स जो है वो सिलेक्ट होता है, ठीक है, वी विल सेलेक्ट प्रोजेक्ट एक्स। लेकिन अगर हम सारे कैश फ्लोज कंसिडर करें तो दूसरे साल के बाद तीसरे चौथे और पांचवें साल में उसने सिर्फ प्रोजेक्ट में $1,200 कमाया है प्रोजेक्ट एक्स में, अगर वो प्रोजेक्ट एक्स को सिलेक्ट करता है जो हमने कर लिया है अकॉर्डिंग टू पे बैक पीरियड। लेकिन हमने जो रिजेक्ट किया है प्रोजेक्ट जिसमें 3 साल में हमारी रिकवरी होनी है, उसके बाद जो है आप ऑलमोस्ट जो है चौथे पांचवें साल में काफी अमाउंट, और टोटल अमाउंट अगर आप इसकी देखें आप 7,000 तो चौथे पांचवें साल में रिकवर कर रहे हैं, जबकि इसमें आप सिर्फ $200 जो है $200 चौथे पांचवें साल में रिकवर कर रहे हैं, यहाँ पे $7,000 आप चौथे पांचवें साल में रिकवर कर रहे हैं। तो अगर आप टोटल देखें 3,400, ये 10,000 के बाद हम लोग अगर यहाँ पर देखें तो 10,000 ये हमारे पास टोटल हम 17,000 जो है 17,000 कमा रहे हैं प्रोजेक्ट वाई के ऊपर, अगर हम ये सारे कैश फ्लोस को कंसिडर करें। जबकि प्रोजेक्ट वाई में अगर देखें तो हम सिर्फ जो है $12,200 जो है टोटल हम अर्निंग कर रहे हैं प्रोजेक्ट एक्स में, लेकिन अकॉर्डिंग टू पे बैक पीरियड हमने प्रोजेक्ट एक्स को सिलेक्ट कर लिया, जो कि एक मिस्टेक है क्योंकि ये आपकी कंपनी के ओवरऑल वेल्थ को इंक्रीज नहीं कर रहा। तो ये कुछ ड्रॉबैक्स हैं जो पे बैक पीरियड के साथ जुड़े हुए हैं। इन ड्रॉबैक्स को टैकल करने के लिए वी यूज अदर मेथड्स, ठीक है। उसमें सबसे पहला मेथड जो बहुत ज्यादा कंपनीज इस्तेमाल करती हैं वो है आपके पास नेट प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है। नेट प्रेजेंट वैल्यू इज अ सोफिस्टिकेटेड कैपिटल बजटिंग टेक्निक फाउंड बाय सब्ट्रैक्टिंग प्रोजेक्ट इनिशियल इन्वेस्टमेंट फ्रॉम प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इट्स कैश इनफ्लो डिस्काउंटेड एट द रेट इक्वल टू द फर्म कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ठीक है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल इज ये आपका नेक्स्ट
जो है वो सेशन का चैप्टर है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। बहरहाल यहाँ पर आप सिंपली इसको कॉस्ट ऑफ कैपिटल को इस तरह कंसिडर कर लें, ये जो फर्म की कॉस्ट है ठीक है इस प्रोजेक्ट के ऊपर, और उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टर का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है ये सेम है। तो कंपनी को ये प्रोजेक्ट इशू करने में कितनी कॉस्ट, मतलब कैपिटल इन्वेस्ट करने में कितनी कॉस्ट बेयर करनी पड़ रही है, वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल कहलाता है। उसको हम लोग देख लेते हैं, कैपिटल को रेज करने के लिए एक प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने में कैपिटल रेज करना पड़ता है, और कैपिटल को रेज करने के लिए उसको क्या कॉस्ट बेयर करनी पड़ रही है। वो स्टॉक इशू कर रहा है उसके ऊपर क्या कॉस्ट बेयर करनी पड़ रही है, वो डेट इशू कर रहा है उसके ऊपर क्या कॉस्ट बेयर करनी पड़ रही है। तो ये किस्म का आप देख लें कि ये इन्वेस्टर का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न होता है और कंपनी के कॉस्ट ऑफ कैपिटल होता है। पर ये एक परसेंटेज आपको दी होगी कॉस्ट ऑफ कैपिटल की शक्ल में, उस परसेंटेज को आपको क्वेश्चन में वो परसेंटेज दी होगी, आप उसके हिसाब से जो है नेट प्रेजेंट वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो नेट प्रेजेंट वैल्यू, अगर आपने टाइम वैल्यू ऑफ मनी को समझा है अच्छे से, तो सिंपली सिंपली आपने अपने कैश इनफ्लो की प्रेजेंट वैल्यू फाइंड करनी है। प्रेजेंट वैल्यू मतलब उनके डिस्काउंटिंग करनी है उनकी कैश इनफ्लो की, और उसमें से जो प्रोजेक्ट का कैश आउटफ्लो है, मतलब जो हमारी इन्वेस्टमेंट है जो इनिशियली लगती है टाइम जीरो पे, मोस्टली जो हम इनिशियली प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करते हैं कैश आउटफ्लो, उसको आप क्या कर देते हो, माइनस कर देते हो। ठीक है, तो बेसिकली अगर हम इसको रिफाइन करें तो नेट प्रेजेंट वैल्यू जो है वो आप जब प्रेजेंट वैल्यूज निकालते हो अपने, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश इनफ्लोज की, प्रोजेक्ट से जो आपको कैश इनफ्लोज आ रहे हैं, कैश इनफ्लोज की जब आप प्रेजेंट वैल्यू फाइंड, उसमें से आपने माइनस कर देना है इनिशियल आउटले, मतलब इनिशियल कैश आउटफ्लो, इनिशियल इन्वेस्टमेंट को आपने माइनस कर देना है। अगर ये नेट प्रेजेंट वैल्यू आपकी पॉजिटिव में आती है, इसका मतलब है प्रोजेक्ट जो है वो कंपनी की वेल्थ को इनक्रीज करेगा, आप इसमें इन्वेस्ट कर दो। अगर नेगेटिव आती है तो ये कंपनी की वेल्थ को डिक्रीज करेगा, आप इसको ना इस्तेमाल करो। और अगर दो, शुरू में हमने जब ये कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स का चैप्टर शुरू किया, मैंने आपको दो प्रोजेक्ट्स के बारे में बताया, इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट्स एंड म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट्स। अगर इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनमें एनपीवी की वैल्यू पॉजिटिव आती है तो उनको सेलेक्ट कर लें। अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट्स हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब है कि एक प्रोजेक्ट की एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन दूसरे प्रोजेक्ट की एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन के ऊपर इम्पेक्ट करती है, तो उसके अंदर आपने देखना है कि किस प्रोजेक्ट की एनपीवी ज्यादा है। ठीक है, अगर प्रोजेक्ट ए की एनपीवी जो है वो ज्यादा है प्रोजेक्ट बी की एनपीवी से, तो आप जो है प्रोजेक्ट ए को सिलेक्ट करेंगे, तो ये आपके पास म्यूचुअली एक्सक्लूसिव में होगा। अगर ये दोनों इंडिपेंडेंट है, तो अगर दोनों की पॉजिटिव आ रहे हैं प्रोजेक्ट की एनपीवी, तो आप दोनों प्रोजेक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं अगर ये प्रोजेक्ट इंडिपेंडेंट है। लेकिन अगर ये प्रोजेक्ट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, एक की सिलेक्शन दूसरी की रिजेक्शन का वजह बन रही है, तो जिस प्रोजेक्ट की एनपीवी की वैल्यू ज्यादा आएगी, पहले तो देखना दोनों प्रोजेक्ट्स की एनपीवी पॉजिटिव में आ रही है। अगर पॉजिटिव में आ रही है तो जिस प्रोजेक्ट की एनपीवी की वैल्यू ज्यादा आएगी उस प्रोजेक्ट को हम सिलेक्ट कर लेंगे, दूसरे प्रोजेक्ट को हम क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। तो डेफिनेशन क्या है, हम कैपिटल बजटिंग टेक्निक है, इसमें हम क्या करते हैं, इसकी डेफिनेशन, बेसिक डेफिनेशन इज, हम कैपिटल नेट प्रेजेंट वैल्यू को ऐसे निकालते हैं, वी फाउंड इट बाय सब्ट्रैक्टिंग, मतलब माइनस करते हैं प्रोजेक्ट की इनिशियल इन्वेस्टमेंट को फ्रॉम द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द कैश इनफ्लोस। शुरू में हमारी क्या इन्वेस्टमेंट होती है और फ्यूचर में हमें कैश इनफ्लोस होते हैं, जो कैश इनफ्लोस होते हैं उनकी प्रेजेंट वैल्यू फाइंड करेंगे, उस प्रेजेंट वैल्यू में से हम इनिशियल इन्वेस्टमेंट को माइनस कर देंगे। अगर तो आंसर पॉजिटिव में आता है प्रोजेक्ट को सिलेक्ट कर लेंगे, अगर ना आंसर नेगेटिव में आता है प्रोजेक्ट को हम क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। ठीक है, ये मैंने सारा क्राइटेरिया आपको बता दिया यहाँ पे। अगर प्रोजेक्ट का एनपीवी ग्रेटर देन 10 होगा हम लोग प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेंगे, अगर प्रोजेक्ट का एनपीवी लेस देन 0 होगा, सॉरी 0 होगा, तो हम प्रोजेक्ट को क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। तो ये हमारा जो है यहाँ पर क्राइटेरिया होगा। दो प्रोजेक्ट है हमारे पास। अब यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन आपको, एक की कैश फ्लो बिल्कुल सेम है, ठीक है, ये जो कैश फ्लो, ये शुरू में, अब प्रोजेक्ट ए है हमारे पास और प्रोजेक्ट बी है, दोनों में इन्वेस्टमेंट हमारी हो रही है। प्रोजेक्ट ए में हमारी इन्वेस्टमेंट हो रही है 42,000, प्रोजेक्ट बी में हमारी इन्वेस्टमेंट हो रही है 45,000, हमें प्रोजेक्ट बी में 45,000 इन्वेस्ट कर रहे हैं, प्रोजेक्ट ए में हम 42,000 इन्वेस्ट कर रहे हैं।
तो फ्यूचर के हमें जो कैश इनफ्लोज हो रहे हैं वो ये आपके आपके सामने ये दिए हुए हैं, ठीक है। ये हमारे पास फ्यूचर के कैश फ्लोज हैं, इधर भी हमारे पास फ्यूचर के कैश फ्लो हैं। अगर आप नोट करें दोनों प्रोजेक्ट में डिफरेंस, तो ये आपका प्रोजेक्ट जो है ये है आपका एनुटी, ठीक है, ये आपका एनुटी है, ठीक है। और ये प्रोजेक्ट जो है ये आपका है मिक्स स्ट्रीम, ठीक है। दोनों की प्रेजेंट वैल्यू फाइंड करने का तरीका आपको पता है कि आप किस तरह प्रेजेंट वैल्यू इनकी फाइंड कर सकते हो। बहरहाल एक का मैं एनुटी का फॉर्मूला लगा के आपको प्रेजेंट वैल्यू फाइंड करना बता देता हूँ कि कैसे हम इसका प्रेजेंट वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। सो प्रोजेक्ट, जब प्रोजेक्ट जो पहला प्रोजेक्ट है उसके अंदर हमारा जो कैश फ्लो है टाइम जीरो पे, लाइक टाइम जीरो 1, 2, 3, 4, 5, टाइम जीरो पे हमारा कैश फ्लो है -42,000। उसके बाद हमारे पास कैश फ्लो है 14,000, 14,000, 14,000, 14,000 and 14,000, which means हम लोगों का जो है ये क्या आ रहा है आपका कैश इनफ्लो सेम आ रहा है, एनुटी आ रही है। मैं इसको एक दफा वेरीफाई भी कर लूं, ठीक है, 5 सालों तक हमारी जो है वो इनफ्लो आ रहा है। तो हमारा जो सो एनपीवी इज वेरी सिंपल, हम क्या करेंगे, हमारे पास प्रेजेंट वैल्यू, हमने प्रेजेंट वैल्यू इनकी फाइंड करनी है। तो सिंपल, अगर एनओटी का फॉर्मूला लगाएं प्रेजेंट वैल्यू का, तो आपको पता है कि हम लोग क्या करते हैं, कैश फ्लो, जो भी हमारे कैश फ्लोज होते हैं, हमारे पास ये कैश फ्लोज हैं, इसको भी छोड़ दिए, इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, दिस इज इनिशियल आउटले, ये हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, दिस इज द कैश फ्लोज, जो हमारे कैश इनफ्लोज हैं उनको हम कंसिडर कर लेते हैं, दीज आर द कैश फ्लोज, कैश फ्लो डिवाइड बाय आर। अब नाउ दिस आर इज द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, जो मैंने कॉस्ट ऑफ कैपिटल की आपको बात की, हमने जो आई और आर यूज किया था टाइम वैल्यू ऑफ मनी में, इंटरेस्ट रेट या रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, वो ये आपके पास कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, ठीक है। हम यहाँ पे इसको स्मॉल के से है ये आई, हम इसको स्मॉल के से कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो कैश फ्लो डिवाइड बाय स्मॉल के, विच इज द कॉस्ट ऑफ कैपिटल, जिसको रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न भी कहते हैं, इंटू 1 - 1 / k^n, ठीक है। माइनस ये सारा जो पोर्शन है इसमें से आपने माइनस करना है इनिशियल आउटले, तो आपकी एनपीवी आ जाएगा, ठीक है। कैश फ्लो आपके पास है 14,000, ठीक है, 14,000 कैश फ्लो है, डिवाइड बाय हम लोग यहाँ पर रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न देख लेते हैं, हमारे पास रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न क्या है, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है 10%, ठीक है। क्वेश्चन में हमें दिया हुआ रिक्वायर्ड रेट ऑफ, जो हमारे पास के है, जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, सॉरी, वो है हमारे पास 10%, मतलब 0.10, तो 0.10 multiply by 1 - 1 / 1 + 0.10^5, ठीक है। और इसमें से माइनस करेंगे 42,000 को माइनस करेंगे, इसका जो हमारे पास आंसर आता है दैट इज NPV, हम लोग देखते हैं सारे को हमने सॉल्व किया, हमारे पास जो आंसर आया दैट इज 53,071.01, तो 01 को हम जो है वो स्किप कर देते हैं, हमारे पास ओवरऑल जो नंबर है 53,071, इसमें से हम माइनस करते हैं 42,000 को, ठीक है, 42,000 को माइनस किया तो हमारे पास है $11,071। नाउ दिस NPV वैल्यू इज द पॉजिटिव वैल्यू, ठीक है, ये पॉजिटिव वैल्यू है, ये कंपनी की वेल्थ को इंक्रीज करेगी, तो इस पे हम लोगों को इस प्रोजेक्ट को सिलेक्ट कर लेना चाहिए। सो दिस इज द प्रोजेक्ट, अब वही मैंने जो आपको सॉल्व करके दिखाया है यहाँ पर, उसे सॉल्व किया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। और अगर हम इसको यहाँ पर देखें तो ये NPV प्रोजेक्ट ए का है 11,071, और प्रोजेक्ट बी में हर एक वैल्यू का, मतलब आप इसकी वैल्यू फाइंड करेंगे 28,000,
डिवाइड बाय 1 प्लस 0.10 की पावर 1 प्लस 12,000 डिवाइड बाय 1 प्लस 0.10 की पावर 2 प्लस 10,000 डिवाइड बाय 1 प्लस 0.10 की पावर 3 प्लस 10,000 डिवाइड बाय 1 प्लस 0.10 की पावर 4 और प्लस 10,000 डिवाइड बाय 1 प्लस 0.10 की पावर 5। इन सबको सॉल्व करेंगे आप बारी बारी, ये इनकी प्रेजेंट, इसकी प्रेजेंट वैल्यू आती रहेगी 28,000 है सॉरी, इसकी प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी, इसकी प्रेजेंट वैल्यू 9,970, ये वाला आपको इक्वेशन लगाएंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी, इसकी आप 10,000 की प्रेजेंट वैल्यू आपकी ये आ जाएगी, 10,000 को 4 इयर्स पे रख के अगर आप ये प्रेजेंट वैल्यू आपके पास ये आ जाएगी, ठीक है, ये सबकी अलग अलग प्रेजेंट वैल्यू आ गई, आप इनने इन सबको टोटल किया तो ये 55,000 समथिंग आपके पास आया, ठीक है। 55,000 में से आपने 45,000 को माइनस किया, जब आपने 45,000 को माइनस किया आपके पास प्रोजेक्ट एनपीवी का जो बी का जो एनपीवी आ रहा है दैट इज 10,924। इन दोनों प्रोजेक्ट को कंपेयर करें तो एनपीवी जो ए है वो आपके पास आ रहा है $11,071 और एनपीवी जो बी है वो आपके पास आ रहा है जी 10,924। अगर ये इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट है यू विल सिलेक्ट बोथ, ठीक है, क्योंकि दोनों की वैल्यू जो है वो पॉजिटिव आ रही है और पॉजिटिव एनपीवीज जो हैं वो सिलेक्ट होंगे। कैपिटल रैशनिंग है, अगर आपके पास अनलिमिटेड कैपिटल है, अनलिमिटेड फंड है तो आप तो दोनों प्रोजेक्ट को सिलेक्ट कर लें, अदरवाइज अगर आपने ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट्स हैं देन यू विल गो फॉर प्रोजेक्ट ए, ठीक है, नेट प्रेजेंट जो आप प्रोजेक्ट ए है उसको सिलेक्ट करेंगे प्रोजेक्ट बी की जगह, ठीक है, तो दैट इज द सॉल्यूशन, क्योंकि इसमें एनपीवी ए जो है वो ज्यादा आ रहा है और एनपीवी बी जो है वो कम आ रहा है, ठीक है। ये कैलकुलेटर है, फाइनेंशियल कैलकुलेटर, इफ समवन नो हाउ टू यूज फाइनेंशियल कैलकुलेटर, हम फाइनेंशियल कैलकुलेटर पे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं एनपीवी फाइंड करने का, और फाइनेंशियल कैलकुलेटर्स के ऊपर कुछ इनपुट्स होते हैं, कैश फ्लो 0 पे हम माइनस में रकम डाल देते हैं, कैश फ्लो 1 पे हम 45N5 कर देते हैं, आई एनपीवी फाइंड कर लेंगे तो आ जाएगा। प्रोजेक्ट बी के अंदर आपको हर कैश फ्लो को अलग तरीके से डालना होगा और एंड पे देखिए 10,000 जो है वो 3 सालों के लिए सेम है, तो इस तरह आप जो है वो फाइंड कर सकते हो एनपीवी प्रोजेक्ट बी के लिए। आपको मैनुअली ही आना है, एक्सेल के अंदर बड़ा इंटरेस्टिंग है, एक्सेल के अंदर अगर आपने फाइंड करना है तो उसके फार्मूलाज आपको दिए हुए हैं, आप फार्मूलाज के थ्रू जो है एनपीवी फाइंड कर सकते हो, और एक्सेल का तरीका जो है वो काफ़ी सिंपल है, मतलब आपके पास डाटा दिया होगा, ये ईयर हैं, ये आपके सामने दिया हुआ है, ये प्रोजेक्ट्स हैं जो हमारे पास प्रोजेक्ट ए है उसके कैश फ्लोज दिए हुए हैं, उसका नेगेटिव कैश फ्लो दिया हुआ है, ये प्रोजेक्ट बी का हमारे पास कैश फ्लो, इस बॉक्स के अंदर हमारे पास कैलकुलेशन हो रही है, और इस बॉक्स के अंदर हमारे पास कैलकुलेशन क्या हो रही है, दिस इज द B11, ठीक है, B11 बॉक्स है, B11 सेल के अंदर हमारी कैलकुलेशन क्या हो रही है, वो हो रही है ये एनपीवी C2 मतलब ये जो हमारे पास रिक्वायर्ड रेट है, ये हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है वो दिया हुआ है यहाँ पर C2, ठीक है, 10% ये आ जाएगा हमारे पास, B6, ठीक है, B6 यहाँ से आ रहा है, B6 to B10, ठीक है, ये हमारी पूरी की पूरी मतलब B6 to B10 हमने सिलेक्ट किया, पूरी की पूरी सीरीज को सिलेक्ट किया, ठीक है, पूरी की पूरी सीरीज को सिलेक्ट किया, वो आ गया, और प्लस करेंगे इसके अंदर हम लोग जो हमारा इनिशियल, अब ये ऑलरेडी माइनस में है, ठीक है, ये ऑलरेडी हमारा क्या है माइनस में है, तो हमारे पास एनपीवी जो है वो आ जाएगा दोनों प्रोजेक्ट्स का अगर आप इसको एक्सेल में करेंगे तो, ठीक है, एक्सेल में करेंगे, और ये जो ये वाला आपके सामने आ रहा है प्रोजेक्ट, ये कौन सा प्रोजेक्ट आपने चूज करना है उसका इफ एल्स का फॉर्मूला आपके पास लगता है, इफ B11 मतलब B11 अगर इससे ज्यादा है C11 से तो B4 जो B आपके पास B4 का सेल है मतलब इसको आप कॉपी कर दो, अदरवाइज अगर अगर ये B11 जो है C11 से ज्यादा नहीं है तो इसको आप कॉपी कर दो, तो चूंकि B11 C11 से ज्यादा है तो उसने प्रोजेक्ट ए को यहाँ पे क्या कर दिया है, लिख दिया है कि वो आपकी प्रोजेक्ट ए को सिलेक्ट करना है। सिंपल फार्मूला मॉडलिंग अगर आपने करनी है प्रोजेक्ट की तो आप आराम से यहाँ से मॉडलिंग कर सकते हो इनकी, ठीक है। प्रेजेंट वैल्यू की एक और टेक्निक है जिसको हम कहते हैं प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स।
प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स नेट प्रेजेंट वैल्यू जैसी है। इसके अंदर सिंपल क्या है कि आप इंस्टेड ऑफ इनिशियल इनिशियल कैश आउटफ्लो को इसमें से माइनस करने के बजाय आप उसको क्या कर देते हो, डिवाइड कर देते हो। ठीक है, डिवाइड कर देते हो। और ये देखा, इसका सिलेक्शन क्राइटेरिया ये है, जिस प्रोजेक्ट की वैल्यू जो है वन से ज़्यादा आएगी उस प्रोजेक्ट को हम सिलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, और जिस प्रोजेक्ट की वैल्यू वन से कम आएगी उस प्रोजेक्ट को हम क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। ठीक है, और इसमें भी यही, अगर दो प्रोजेक्ट्स हैं तो जिस जिस प्रोजेक्ट की सबसे ज़्यादा वैल्यू होगी उस प्रोजेक्ट को हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। सिंपल इज दैट। सो फॉर द प्रोजेक्ट दैट हैज द इनिशियल कैश आउटफ्लो फॉलोड बाय द कैश इनफ्लो, द प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स इज सीन सिंपली इक्वल टू द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द कैश इनफ्लो डिवाइडेड बाय द, उसमें माइनस था, ठीक है, माइनस द इनिशियल कैश इनफ्लो, इसमें डिवाइडेड बाय द इनिशियल कैश आउटफ्लो। तो सिंपल इसका फॉर्मूला है। आप नेट प्रेजेंट वैल्यू अगर आपको समझ आ गया तो प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स को समझना आपके लिए टफ नहीं है। ठीक है, तो सिंपल वही फॉर्मूला आप यूज करेंगे जो पिछले क्वेश्चंस में हमने किया। तो इसमें अगर आप देखें तो 56,071 को डिवाइड किया 42,000 पे, जो पिछला प्रोजेक्ट हमने किया, तो हमारे पास 1.26 आया। ठीक है, इनिशियल कैश आउटफ्लो, और जब हमने उसको डिवाइड किया 45,000 से तो हमारे पास इनिशियल कैश जो है वो प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स जो है वो 1.24 आया। प्रोजेक्ट ए की शक्ल में प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स जो है 1.26 आया। दोनों प्रोजेक्ट ही सिलेक्ट हो सकते हैं, वन से ज़्यादा हैं, लेकिन अगर एक प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना है तो हम प्रोजेक्ट ए को सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि इसकी वैल्यू जो है प्रोजेक्ट बी के प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स से ज़्यादा है। ठीक है, तो हम जो है प्रोजेक्ट ए को इस सूरत में भी सिलेक्ट करेंगे। अच्छा, तो जो दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है, चौथा, हमने पे बैक पीरियड किया। पे बैक पीरियड में इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितने अर्से में रिकवर हो जाती है वो देखा जाता है। सिंपली नेट प्रेजेंट वैल्यू में हम सारे कैश इनफ्लोज का प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं, उसमें से जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है कैश आउटफ्लो उसको माइनस कर देते हैं। ठीक है, और प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स में हमने क्या किया, कैश इनफ्लोज जो प्रोजेक्ट में से हमें प्रॉफिट होना था, जो कैश इनफ्लो होना था उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं, उसको डिवाइड कर देते हैं हम किस पे, इनिशियल कैश आउटफ्लो पे। नेट प्रेजेंट वैल्यू का क्राइटेरिया है कि उसकी प्रोजेक्ट की वैल्यू जीरो से ज़्यादा होनी चाहिए। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स का क्राइटेरिया ये है कि उसके जो प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स की वैल्यू है वो वन से ज़्यादा होनी चाहिए। और उसके बाद जो पे बैक पीरियड का जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है कि जितनी जल्दी हम इनिशियल इन्वेस्टमेंट को रिकवर कर लेंगे वो प्रोजेक्ट हमारे लिए बेस्ट होगा। इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न में जिसका इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज़्यादा हो, मतलब जो आई और आर हमने पढ़ा है उससे ज़्यादा हो, उसको सिलेक्ट कर लेना चाहिए। अब इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न इज क्वाइट कॉम्प्लिकेटेड एज कम्पेयर टू नेट प्रेजेंट वैल्यू एंड प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स एंड जो आपका पे बैक पीरियड है। ये किस तरह हमारा कॉम्प्लिकेटेड है, ये वो डिस्काउंट रेट है, वो इंटरेस्ट रेट है, वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल की वो जो रेट है वो इंटरनल रेट है जिस पर नेट प्रेजेंट वैल्यू जीरो हो जाती है। मतलब हमारा, एक मैं यहाँ पे आपको लिख देता हूँ, हमारा जो है मेनली नेट प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला होता है जब हम लोग प्रेजेंट वैल्यू फाइंड करते हैं। ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू मतलब कैश फ्लो डिवाइडेड बाय वन प्लस आर की पावर एन। ठीक है, और इसमें से इस सारे सेगमेंट में से हम माइनस कर देते हैं इनिशियल आउटले। ये जो एक हमारे पास कैश फ्लो भी दिए होंगे, नंबर ऑफ ईयर भी, एक ऐसा रेट मतलब वो IRR कहलाता है, ये R K I। ठीक है, ये जो K है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, IRR में। कब कन्वर्ट हो जाएगा, जब हम वो रेट लगाएंगे यहाँ पर, एक ऐसा रेट जिसके ऊपर जब हम सॉल्यूशन करें, जब हम उसमें से इनिशियल इन्वेस्टमेंट को माइनस करें तो नेट प्रेजेंट वैल्यू जो है ना पॉजिटिव आए ना नेगेटिव आए, बल्कि नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या आ जाए, जीरो। एक ऐसा रेट जिस पर नेट प्रेजेंट वैल्यू जीरो आ जाए, जिस रेट के ऊपर नेट प्रेजेंट वैल्यू आपकी जीरो आ जाएगी वो आपका इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न होगा। ठीक है, ऐसा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, ऐसा रेट, ऐसा आर जो हमने यहाँ पर फाइंड किया है जिसके ऊपर नेट प्रेजेंट वैल्यू आपकी क्या आ जाए, जीरो आ जाए, जिस पर आपकी नेट प्रेजेंट वैल्यू जीरो डॉलर आ गई वो आपका रेट क्या होगा, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न होगा। ठीक है, आई होप मैं दोबारा से इसको एक दफा आप रिपीट कर देता हूँ।
पहले मैं इसको पढ़ देता हूँ डेफिनेशन को, फिर मैं आपको इसको रिपीट कर देता हूँ। इट इज अ वेरी सोफिस्टिकेटेड कैपिटल बजटिंग टेक्निक, द डिस्काउंट रेट, ठीक है, रेट दैट इक्वेट्स द नेट प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी विद जीरो डॉलर, बिकॉज द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द कैश फ्लो इज इक्वल टू द इनिशियल इन्वेस्टमेंट। एक ऐसा रेट जिसके ऊपर आपके प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द कैश फ्लो जो है वो इक्वल टू इनिशियल इन्वेस्टमेंट हो जाए, और जब उसमें से इनिशियल इन्वेस्टमेंट को माइनस करें तो नेट प्रेजेंट वैल्यू आपकी क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो एट दिस रेट ऑफ रिटर्न दैट द फर्म विल अर्न इफ इट इन्वेस्ट इन द प्रोजेक्ट, ये वो रेट ऑफ रिटर्न है जिसके ऊपर फर्म जो है वो अर्न करेगी, सही अर्न करेगी, और ये इसको हम इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, ये जितना ज्यादा होगा, जितना जिस फर्म का ज्यादा हाई रेट आएगा ये इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, उतना ही फायदेमंद है वो प्रोजेक्ट, हम उस प्रोजेक्ट को क्या कर लेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इसको निकाल के देख लेते हैं, हम इसको सॉल्व करके देख लेते हैं। फिर डेफिनेशन इसकी कहाँ तक है, डेफिनेशन है कि ये एक ऐसा डिस्काउंट रेट है, ठीक है, यहाँ से आपकी डेफिनेशन शुरू होगी, द डिस्काउंट रेट दैट इक्वेट्स द नेट प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी विद जीरो, ठीक है, बेसिकली दिस इज डेफिनेशन ऑफ इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है। जब भी आप लाइक मैं शुरू वाला इनिशियल आपको प्रेजेंट वैल्यू हम लोग नेट प्रेजेंट वैल्यू की एक सिंपल सा फार्मूला लिखते हैं, हम कैश फ्लो 1/1 प्लस आर की पावर एन प्लस, मतलब ये आर स्मॉल के भी हो सकता है, ठीक है, कैश फ्लो 2/1 प्लस स्मॉल के की पावर 2 एंड सो ऑन, कैश फ्लो n/1 प्लस के की पावर एन, ये तो हमारे पास आ गया जी कैश फ्लो की प्रेजेंट वैल्यू, इसमें से माइनस करना है इनिशियल आउटलेट। अब ये एक ऐसा रेट, हम वो रेट लगाएं तो उस रेट के बाद जो हमारे प्रेजेंट वैल्यू आए वो इनिशियल इन्वेस्टमेंट के बराबर आ जाए, और जब हम उसमें से इनिशियल इन्वेस्टमेंट को माइनस करें तो हमारा नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या हो जाए, जीरो हो जाए, ठीक है, इनिशियल जीरो हो गया। इसको मैं जरा आपको सॉल्व भी करके दिखा देता हूँ, सो इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न जब हमने फाइंड करना है, ठीक है, तो हम नेट प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला लिखते हैं, ठीक है, हमारे पास सिंपली कैश फ्लो डिवाइडेड बाय 1 प्लस स्मॉल के की पावर एन, ठीक है, ये पूरा हमारे पास सेक्शन आ गया, माइनस इनिशियल आउटलेट। जब हम एक ऐसा रेट लगाएं जिसके ऊपर हम जब उसको कहते हैं इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है, ये फॉर्मूला ट्रांसफॉर्म हो गया, ऐसा इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न कि जब उसमें से इनिशियल इन्वेस्टमेंट को माइनस करें तो एनपीवी जीरो हो जाए, दिस इज इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है, वहां पर एनपीवी आपका क्या होगा, जीरो होगा। इसका मतलब क्या, ये अब इनिशियल आउटले को हम इधर लेके जाएं तो ये इनिशियल आउटले वुड बी इक्वल टू प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द कैश फ्लोस, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द कैश फ्लोस, वो रेट जो होगा उसे IRR कहेंगे, जिस पे कैश फ्लोस की प्रेजेंट वैल्यू जो है, मतलब ये सारा सेगमेंट इक्वल हो जाएगा प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश इनफ्लोज विल बी इक्वल टू इनिशियल आउटले, वो आपके पास जो रेट, जिस रेट पे होगा वो रेट आपका क्या कहलाएगा, वो इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न कहलाएगा। अब ये हम फाइंड कैसे करते हैं, इसके लिए हम लोग फाइनेंशियल कैलकुलेटर्स और एक्सेल का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम लोग थोड़ा सा मैनुअल भी इसको करेंगे। मैनुअल में हम मोस्टली इसको हिट एंड ट्रायल मेथड के तौर पे करते हैं, और ये थोड़ा लंबा प्रोसेस है, हमें मुख्तलिफ रेट्स लगाते रहना और हमने देखना कि किस रेट के ऊपर जो है प्रेजेंट वैल्यू, जो नेट प्रेजेंट वैल्यू वो जीरो के करीब करीब जा रही है या जीरो हो रही है, तो वो हिट एंड ट्रायल मेथड आप लगाते हैं और हिट एंड ट्रायल मेथड के हिसाब से आप जो है वो सॉल्व करते हैं। स
हम इसका डिसीजन क्राइटेरिया हमारा क्या है कि अगर इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न ग्रेटर देन होगा कॉस्ट ऑफ कैपिटल के, मतलब जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 10% हमारा था पिछले क्वेश्चन में, अगर आईआरआर उससे ज्यादा होगा तो एक्सेप्ट कर लेना प्रोजेक्ट, अगर आईआरआर जो है वो 10% मतलब कॉस्ट ऑफ जो हमारा प्रोजेक्ट था उसकी एग्जाम्पल ले रहा हूँ, कॉस्ट ऑफ कैपिटल से कम होगा तो आपने प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर देना है, ठीक है। सो ये आपका क्राइटेरिया है, इसकी बेस के ऊपर आपने सिंपली सिलेक्शन जो है वो करनी है। तो ये क्वेश्चन है आपके सामने, इसके अंदर उसने आईआरआर फाइंड किया है और वो आईआरआर आया है आपके सामने। मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा पहले ब्रीफ कर दूँ, हमारे पास जो है इंटरनल हमने प्रोजेक्ट ए और बी को करना है, लेकिन यहाँ पे उसने सिर्फ प्रोजेक्ट ए को किया हुआ है। मैं भी प्रोजेक्ट ए आपको करके दिखाऊंगा। लेट्स से प्रोजेक्ट ए के ऊपर उसने इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न निकाला है, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न का जो रेट उसने यूज किया, जिस रेट पे ये 42,000 के ऑलमोस्ट इक्वल आता है और जिस पे एनपीवी जीरो आ जाता है, वो रेट है आपके पास 19.9%। 19.9% उसने एक रेट यूज किया जिस पे उसने इस कैश फ्लो की प्रेजेंट वैल्यू निकाली, वो 42,000 के बराबर आ गई, ठीक है, 19.9%। तो हमने इस पे चेक किया, तो जब हमने इसमें से माइनस किया तो हमारी एनपीवी जीरो आ गई, ये हमारे पास आईआरआर आ गया। और आईआरआर जो है जो के जो हमने क्वेश्चन में पहले किया वो 10% था, ठीक है। अब ये आईआरआर जो है, आईआरआर इज मोर देन के, तो हम इस प्रोजेक्ट को क्या कर लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। इस प्रोजेक्ट को हम क्या कर लेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। अब मैनुअली इसे कैसे सॉल्व करना है, आपको जब पेपर में क्वेश्चन आएगा तो हमने मैनुअली इसे कैसे सॉल्व करना है, तो दिस देयर इज द हिट एंड ट्रायल मेथड। हमें जो है इसके ऊपर मुख्तलिफ हिट एंड ट्रायल मेथड्स जो हैं वो लगाने पड़ेंगे, ठीक है। तो हम देख लेते हैं हिट एंड ट्रायल में। अच्छा, अब वहां पे, अब यहाँ पे तो मैंने आपको बता दिया दिस 19.9%, लेकिन क्वेश्चन में तो आपको नहीं बताया जाएगा कि 19.9% है, उधर तो आपको ये फाइंड करना है 19.9%। आप मुख्तलिफ रेट, क्योंकि आपके पास जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 10% है, आप 11% पे चेक करेंगे, 12% पे चेक करेंगे, 13% पे चेक करेंगे, 14% पे चेक करेंगे, चेक करते जाएंगे और आगे जाते जाएंगे तो आपको एक वैल्यू आएगी जिस पे आप करीब करीब पहुंचते जाओगे, फिर उधर आपको पता लग जाएगा हाँ जी ये हमारा सोल्यूशन है, ठीक है। तो इस तरह आप आईआरआर जो है वो फाइंड करते हैं जब मैनुअली करते हैं। एक अप्रोक्सीमेशन का फॉर्मूला है, उसके अंदर ये है कि हम लोग करीब करीब पहुंच जाते हैं, तो उसको हम सॉल्व करके देख लेते हैं ताकि आप लोगों को उसका भी आइडिया हो जाए। अगर आपको क्वेश्चन दिया जाए तो आप अगर उस पैटर्न को फॉलो कर लोगे तो आप उसके करीब करीब पहुंच जाओगे आंसर के, तो दैट वुड बी बेटर। अब मुझे तो पता है 19.9% है आईआरआर, जो कैलकुलेटर या एक्सेल से मैंने कैलकुलेट कर लिया, लेकिन जब मैंने मैनुअल करना है तब मुझे 19.9% का नहीं पता, तब मैंने अंदाजा लगाना है कि मैं किस तरह जो है वो फाइंड कर सकता हूँ आईआरआर। तो उसके लिए हम लोग तरीका देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल वी अज्यूम कि हमें इसके जो है वो इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न का नहीं पता, हम जो है ओके नाउ दिस इज द थिंग। यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि हम लोगों ने सेम डाटा यूज करना है। 42,000 हमारी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है और हमारे पास जो कैश इनफ्लोज हैं वो ये दिए हुए हैं, ठीक है। हमने नेट प्रेजेंट वैल्यू भी फाइंड किया था थोड़ी देर पहले 10% पे, 10% कॉस्ट ऑफ कैपिटल थी उस पर हमने नेट प्रेजेंट वैल्यू हमने फाइंड की। तो हमारे पास जो ये वाला सेगमेंट सॉल्व करने के बाद, ठीक है, ये वाला सेगमेंट सॉल्व करने के बाद जो आंसर आया दैट इज 53,071, ठीक है। अब हमने इस 53,071 को लेकर आना है 42,000 पे। जब हम इसको 42,000 पे लेकर आएंगे तो 42,000 से माइनस होगा, हमारा एनपीवी जो है वो जीरो के इक्वल हो जाएगा। अब ये इस टाइम 10% पे हमें ये अंदाजा लगा लेना चाहिए, जब हम हिट एंड ट्रायल मेथड कर रहे हैं तो हमें ये अंदाजा लगा लेना चाहिए कि 10% पे 53,071 है। एक बात आप लोगों ने याद रखनी है, जैसे जैसे आप रेट आप बढ़ाते जाओगे आपकी प्रेजेंट वैल्यू जो है वो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, ठीक है। जैसे जैसे आप रेट बढ़ाते जाएंगे आपकी प्रेजेंट वैल्यू क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। तो इसका मतलब है 10% पे अगर आपका 10% पे आपकी जो प्रेजेंट वैल्यू इस सेगमेंट की जो प्रेजेंट वैल्यू जो आई है वो 53,071 आई है,
ठीक है, 53,071 है, अगर हम रेट बढ़ाएंगे तो ये कम होती जाएगी, ये वैल्यू क्या होती जाएगी, प्रेजेंट वैल्यू कम होती जाएगी, और कम करके हमने 42 पे लेकर आनी है, ठीक है। अब ये बहुत ज्यादा है तो हमें थोड़ा रेट ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा। अब देखें, मैंने आपको IRR का फॉर्मूला बताया, IRR क्या है, इनिशियल आउटले इज इक्वल टू प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश इनफ्लोस, ठीक है। जिस जगह पर ये दोनों बराबर आ जाएंगे वो हमारा, जिस रेट पे ये दोनों बराबर आ जाएंगे वो हमारा क्या होगा, IRR होगा जिस रेट पे। तो ये है जी 42,000, इनिशियल इन्वेस्टमेंट हमारी है 42,000। अब हमने देखा 10% पे 53,000 समथिंग आ रही है, हम रेट ऑफ जो रेट ऑफ रिटर्न है, मतलब हम लोग चेक कर लेते हैं, रेट चेक कर लेते हैं एट 18%, हम 18, जितना रेट बढ़ाएंगे प्रेजेंट वैल्यू कम होगी, हमारी प्रेजेंट वैल्यू 53,000 पे है, हमने उसे कम करना है, हम 18% पे टेस्ट कर लेते हैं। तो हमारे पास कैश फ्लो है एनओटी का, ठीक है, एनओटी का कैश फ्लो है, हम यहाँ पर प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एनओटी लगा सकते हैं। तो फॉर्मूला क्या लगेगा, कैश फ्लो डिवाइड बाय IRR मल्टीप्लाई बाय 1 माइनस, यहाँ पर R जो है IRR होगा, क्योंकि हमने वो रेट निकालना है जिसपे 42,000 के बराबर आ जाइए प्रेजेंट वैल्यू, 1 माइनस 1 डिवाइड बाय 1 प्लस IRR की पावर n, ठीक है। हम देखते हैं हमारे पास ये है 14,000 डिवाइड बाय, हमने टेस्ट करना है IRR एट रिक्वायर्ड रेट एट 18%, तो 0.18 मल्टीप्लाई बाय 1 माइनस 1 डिवाइड बाय 1 प्लस 0.18 की पावर 5, ठीक है। हमने जब 18% पे टेस्ट किया तो हमारे पास जो वैल्यू आई वो आ गई जी 43,780 डॉलर्स, ठीक है। एक हिट एंड ट्रायल मेथड लगाया, ये 42,000 के बराबर नहीं है सच, मतलब क्लोज भी नहीं है, 1,780 का डिफरेंस आ रहा है, काफी ज्यादा डिफरेंस आ रहा है, और ये ज्यादा अमाउंट आ रही है, दिस इज मोर एंड दिस इज लेस, इसका मतलब है हमें इसे मजीद इस वैल्यू को, इस प्रेजेंट वैल्यू को कम करने की जरूरत है, उसके लिए हम रेट को मजीद बढ़ाएंगे, ठीक है। लेट से आप एक और रेट लेते हो, आप चेक करते हो IRR एट 25%, आप 25% ले लेते हो, ठीक है, आपने 25% लिया और आपके पास जो वैल्यू आई आपने चेक किया जी, यहाँ पे 42,000 आनी चाहिए, इज इक्वल टू कैश फ्लो है आपके पास 14,000 डिवाइड बाय 0.25 मल्टीप्लाई बाय 1 माइनस 1 डिवाइड बाय 1 प्लस 0.25 की पावर 5, जो आंसर आया वो आपके पास है 37,649.92 डॉलर्स, विच इज वे लेस देन, बहुत ज्यादा कम है, बहुत ज्यादा कम है 42,000 से, ये भी अप्रोक्सीमेशन में आपको बहुत तंग करेगा। अब आप कहते हैं मैं 25% पे मैंने जब ट्राई किया तो वैल्यू बहुत कम हो गई है, प्रेजेंट वैल्यू काफी ज्यादा कम हो गई है, मुझे प्रेजेंट वैल्यू थोड़ी बढ़ा लेनी चाहिए, ठीक है। तो मैं रेट को क्या करूंगा, जब प्रेजेंट वैल्यू बढ़ानी है तो मैं रेट को क्या करूंगा, रेट को कम करूंगा ताकि मेरी प्रेजेंट वैल्यू इंक्रीज हो जाए। मैं क्या करता हूँ, IRR चेक करता हूँ, इतना नहीं रेट बढ़ाता, सॉरी रेट कम करता, मैं IRR चेक करता हूँ, 25% पे चेक किया था, मैं 22% पे चेक करता हूँ, अब मेरा 42,000 के बराबर आना चाहिए, मैं प्रेजेंट वैल्यू फाइंड करता हूँ। इधर एनओटी का फार्मूला लग रहा है, अगर मिक्स स्ट्रीम है तो आपको वो लगाना पड़ेगा स्ट्रेट वे, प्रेजेंट कैश फ्लो 1 डिवाइड बाय 1 प्लस आर 1 प्लस IRR की पावर 1, कैश फ्लो 2 डिवाइड बाय 1 प्लस IRR की पावर 2, कैश फ्लो 3 डिवाइड बाय 1 प्लस IRR की पावर 3 एंड सो ऑन। तो यहां पर तो हम एनओटी का फार्मूला लगा सकते हैं, 14,000 0.22 मल्टीप्लाई बाय 1 माइनस 1 डिवाइड बाय 1 प्लस 0.22 की पावर 5। जब ये फार्मूला लगाया हमारे पास जो वैल्यू आई 20 पे
वो आ गए जी 40,090, जबकि हमने वैल्यू लानी है 42,000। 42,000 पे हमारा एनपीवी क्या होता है, एनपीवी हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, लेकिन 42,000 हमारी नहीं है, हमारी है 40,090 डॉलर्स, विच इज क्लोज टू दैट, मतलब 2,000 का डिफरेंस है। 18% पे हमारा 1,700 का डिफरेंस था और इस पे हमारा 2,000 का डिफरेंस है। अब एक तो ये मेथड है हम मजीद रेट्स चेक कर लें, दूसरा ये कि हम करीब करीब पहुंच गए हैं, काफी करीब करीब, एक में 1,000 का डिफरेंस, 1,700 का डिफरेंस है, एक में 2,000 का डिफरेंस है, मतलब 2,000 से वैल्यू एक में कम हो रही है और एक में 1,700 से वैल्यू बढ़ रही है। हम ये दो वैल्यूज को ले लेते हैं, मतलब अगर आप देखें 18% पे आपकी जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है जी 43,780 डॉलर्स, ठीक है। 22% पे आपकी जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है 40,090 डॉलर्स, मतलब इस पे 43,000 आ रही है, इसमें 40,000 आ रही है, 42,000 इनके दरमियान कहीं लाई कर रहा है, ठीक है, 40,000 इनके दरमियान कहीं लाई कर रहा है, और वो रेट हमें अननोन है, दैट रेट इज योर IRR। तो हमने ये दो रेट फाइंड कर ली हैं, इन दो रेट्स के दरमियान कहीं पर जो है ना ये रेट आ रहा है हमारे पास। हम इसको जरा सोफिस्टिकेट, अब ये तीनों चीजों को हम लिख लेते हैं जरा सोफिस्टिकेट, ताकि मैं अप्रोक्सीमेशन का फॉर्मूला लगा सकूं यहाँ पे, ठीक है। अगेन मैं आपको समझाता हूँ, 18% पे मेरा जो प्रेजेंट वैल्यू आ रही है वो आ रही है 43,780, विच इज नॉट रिक्वायर्ड। 22% पे मेरी प्रेजेंट वैल्यू आ रही है 40,090, मुझे एक ऐसा रेट चाहिए जो मुझे नहीं पता, जिसपे मेरी प्रेजेंट वैल्यू आनी चाहिए 42,000। अगर मेरी 42,000 आ जाएगी तो मेरा एनपीवी क्या हो जाएगा, एनपीवी मेरा जीरो हो जाएगा, ठीक है। वो रेट मैंने फाइंड करना है, अब उसके लिए मैं अप्रोक्सीमेशन यूज करूंगा। अप्रोक्सीमेशन मैं कैसे यूज करूंगा, मैं अगेन लिख लेता हूँ 18% पे मेरी जो ये रेट है हमारे पास, इस पे जो प्रेजेंट वैल्यूज आ रही है, 18% पे मेरी प्रेजेंट वैल्यू आ रही है 43,780, ठीक है। 22% पे मेरी प्रेजेंट वैल्यू आ रही है 40,090 डॉलर्स। एक ऐसा रेट है इन दोनों के दरमियान, क्योंकि ये 42,000 इन दोनों के दरमियान लाई कर रहा है, तो एक रेट है जो इन दोनों के दरमियान है, जिसके ऊपर मेरे मेरी जो प्रेजेंट वैल्यू है 42,000 है, मैंने वो फाइंड कर लेना, ठीक है। सो अब मैं क्या करूंगा, आई विल गो फॉर द अप्रोक्सीमेशन फॉर्मूला। सिंपल प्रोपोर्शन है, क्या करेंगे, ये सबसे बड़ी वैल्यू है, ये सबसे छोटी वैल्यू है, ये दरमियानी वैल्यू है, सबसे बड़ी वैल्यू और सबसे छोटी वैल्यू का डिफरेंस, ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस निकाला 43,780 में से मैंने माइनस किया 40,090, ठीक है, तो मेरे पास वैल्यू आई 33,690 डॉलर्स। ये मेरे पास दो एक्सट्रीम्स के दरमियान मैंने डिफरेंस जब निकाला, मेरे पास वो वैल्यू आई। जिस तरह मैंने इसका डिफरेंस निकाला 43,780 में से 40,090 को मैंने माइनस किया है, सेम आपने प्रोसीजर यहाँ करना है, दो एक्सट्रीम्स को आप माइनस करें, 18% में से 22% आप माइनस कर दें तो आपके पास आ जाएगा -4%, ठीक है। इनको हम अगर पॉइंट्स में लिख लें तो ज़्यादा बेहतर होगा, ताकि हमारे आंसर जो हैं वो बिल्कुल ठीक आ जाएं। तो ये मैं थोड़ा सा इसको चेंज करूँगा यहाँ पर, इसको पॉइंट्स में कन्वर्ट कर देते हैं, जीरो पॉइंट एट जीरो, जीरो पॉइंट टू जीरो,
माइनस 0.04, ठीक है। अब आप मिडल वन की तरफ आ जाएं, आप इसका इसके साथ, आप इसका इसके साथ, ये तीनों नॉन है, इनमें से एक अननोन है, आप इसका इसके साथ डिफरेंस भी निकाल सकते हो, आप इसका इसके साथ डिफरेंस भी निकाल सकते हो, ठीक है। हम क्या करते हैं, हम जो है इस वैल्यू के साथ डिफरेंस निकाल लेते हैं, मतलब 42,000 में से 4,009 को हम माइनस कर देते हैं, ये इनर वाले। आप ऐसे भी कर सकते हैं, इट डजंट मैटर, आप यहाँ कर लें, इधर कर लें, इट डजंट मैटर। मैंने इसको चूज किया, ठीक है, मिडल के साथ इसका डिफरेंस निकाल लिया, तो मेरे पास जो डिफरेंस आया इन दोनों का वो आ गया, इसमें से इसको माइनस किया, $1,910, ठीक है। सेम ये प्रोसीजर मैंने 42,000 में से इसको माइनस किया, सेम प्रोसीजर मैं यहाँ पे फॉलो करूंगा, यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा एक्स माइनस 0.22, ठीक है। ये मैंने अप्रोक्सीमेशन लगानी है। अब क्या करूंगा, इसको मैं जो है वो ऊपर रखूंगा, अब मैं इसको जो है वो प्रोपोर्शन में, मतलब फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने लगा हूं इस प्रोपोर्शन को। एक्सट्रीम्स को मैं नीचे रख लूंगा, एक्सट्रीम्स के डिफरेंस को, और जो मिडल वन के डिफरेंस है उनको मैं ऊपर रख लूंगा दोनों साइड्स के। तो ये मैंने क्या किया, ये मिडल वन को मैंने ऊपर रखा, यहाँ पे एक्स माइनस 0.22 डिवाइडेड बाय ये जो एक्सट्रीम का डिफरेंस है इसको मैंने नीचे रख लिया, इज इक्वल टू, सेम प्रोसीजर मैंने यहाँ पे फॉलो करना है, सेम प्रोसीजर, जो मिडल वन का डिफरेंस है उनको मैंने ऊपर रख लिया, 1910 डिवाइडेड बाय जो एक्सट्रीम का डिफरेंस है उनको मैंने नीचे रख लिया, $36,090, ठीक है। ये मैंने प्रोसीजर किया, अब मैं क्या करूंगा, इसको सॉल्व करना शुरू कर दूंगा। अब ये सिंपल सॉल्यूशन है आपका, ठीक है, इसको सिंपल हम लोग सॉल्व करेंगे, ये आ जाएगा जी एक्स माइनस 0.22 डिवाइड बाय माइनस 0.04 इक्वल टू 0.5176 एक्स माइनस 0.22 इज इक्वल टू, ये फोर जो है यहाँ पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब इक्वेशन की बोथ साइड पे आप माइनस 0.04 से मल्टीप्लाई कर दें तब ये कैंसिल हो जाएगा, इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस 0.04 मल्टीप्लाई बाय 0.5176। तो जब ये आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास x माइनस 0.22 इज इक्वल टू 0.02704। ये सारी अमाउंट लिखी है क्योंकि आपको मैंने अप्रोक्सीमेशन में जरा करीब करीब जाना है, काफी करीब जाना है। तो यहाँ पर मैं x इज इक्वल टू, जब इसको मैं उधर लेके जाता हूँ तो ये प्लस हो जाएगा 0.22 माइनस 0.02704, तो आपके पास जो x की वैल्यू आएगी दैट वुड बी 0.199, ठीक है। और ये काफी क्लोज आ गया, बल्कि बराबर ही आ गया, 19.90%। दिस इसको कन्वर्ट करेंगे, दैट इज योर IRR, 19.9% इज योर IRR। IRR हमने फाइंड किया 19.9%। इसको अगर हम टेस्ट करना चाहें कि वाकई ये ठीक है तो हम टेस्ट भी कर सकते हैं, 42,000 इज इक्वल टू 14,000, जो हमारा क्वेश्चन है, 14,000 डिवाइडेड बाय 0.199 मल्टीप्लाई बाय 1 माइनस 1 डिवाइडेड बाय 1 प्लस 0.199 की पावर 5,
जब हमने सारे एक्सप्रेशन को सॉल्व किया, हमारे पास आंसर आया 41,961, विच इज ऑलमोस्ट इक्वल टू, मतलब हमारे पास सिर्फ 40 का डिफरेंस है, 40 का डिफरेंस है, ये टॉलरेट हो सकता है, ये डिफरेंस टॉलरेट हो सकता है, तो हमारा ऑलमोस्ट इक्वल टू आया, दैट इज टॉलरेबल, एंड पीवी इस रेट पे हमारे पास क्या हो गया, जीरो हो गया. सो ये हमारा रेट जो निकला है अप्रोक्सीमेशन से, दैट इज क्वाइट राइट. ठीक है, सो आईआरआर को सिलेक्ट करने का तरीका क्या है? जिस प्रोजेक्ट का आईआरआर मोर देन कॉस्ट ऑफ कैपिटल होगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल इन प्रोजेक्ट्स का था 10%, आईआरआर इसका आया कितना 19.9% और कॉस्ट ऑफ कैपिटल था 10%, वी विल एक्सेप्ट दिस प्रोजेक्ट. ठीक है, अगर लेट से ये आता 5% तो हम इसे क्या कर देते हैं, रिजेक्ट कर देते हैं. दो प्रोजेक्ट है, मतलब प्रोजेक्ट बी है उसका आईआरआर आपके पास आया है, लेट से वो आ गया 22%. अब दैट इज ऑल्सो मोर देन 10%, वी शुड एक्सेप्ट दिस प्रोजेक्ट. बट अगर हम प्रोजेक्ट बी और प्रोजेक्ट ए की बात कर रहे हैं, प्रोजेक्ट ए का आया 19%, प्रोजेक्ट बी का है 22%, तो हम फिर प्रोजेक्ट बी को सिलेक्ट करेंगे. आईआरआर का कुछ ड्रॉबैक्स हैं. आईआरआर ये कहता है कि आपका जो आईआरआर एनपीवी में अगर हम डिफरेंस देखें, तो एनपीवी कहता है कि आपकी जो कंपनी का जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है उसके ऊपर री इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए प्रोजेक्ट की, जबकि आईआरआर कहता है जो रेट निकला है, मतलब 19.9% निकला है, इस रेट के ऊपर होना चाहिए आपके री इन्वेस्टमेंट, और एनपीवी कहता है जो री इन्वेस्टमेंट है वो 10% पे होनी चाहिए, जो कि फिजिबल है क्योंकि मार्केट में जो रेट चल रहा है वो 10% चल रहा है, तो इस वजह से एनपीवी यहाँ पे बेहतर होता है. आईआरआर की एक और वीकनेस है, वो ये वीकनेस है कि किसी भी प्रोजेक्ट में एक से ज्यादा आईआरआर हो सकते हैं, देयर कैन बी मल्टीपल मल्टीपल आईआरआर्स. ठीक है, जब किसी प्रोजेक्ट में एक से ज्यादा आईआरआर आ जाएंगे, मतलब एक आईआरआर आ रहा है 90% पे और एक आईआरआर आ रहा है लेट से 40% पे, तो ये दो आईआरआर आ सकते हैं. ठीक है, प्रोजेक्ट्स के अंदर दो आईआरआर आपके आ सकते हैं, तो जब टू आईआरआर जब आ जाएंगे आपके प्रोजेक्ट के अंदर, तो आपको वो सिलेक्शन क्राइटेरिया में मसला होगा काफी ज्यादा, जबकि एनपीवी में ये इशू नहीं आता, जिसकी वजह से एनपीवी को प्रेफर किया जाता है. लेकिन अगर आप इंडस्ट्री को देखें तो उसके अंदर आईआरआर को भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये आपको जो है वो प्रोजेक्ट के पोटेंशियल को बता देता है रिक्वायर्डिंग द रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, के इस प्रोजेक्ट का आईआरआर कितना ज़्यादा है, उस लिहाज से ये प्रोजेक्ट के अंदर जो है उसके पोटेंशियल को ज़्यादा स्ट्रॉन्गली बता देता है. तो कुछ लोग आईआरआर को भी यूज़ करते हैं, एनपीवी को भी यूज़ करते हैं, तो इस तरह मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स को इस्तेमाल किया जा सकता है. ठीक है, ये थोड़ा सा डिफरेंस था, थोड़ी सी वीकनेस थी कि एक प्रोजेक्ट के दो या दो से ज़्यादा आईआरआर जो हैं वो आ सकते हैं, जो उसको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं. ठीक है, तो ये आईआरआर था, थोड़ा सा इसकी टेक्स्ट में देख लेते हैं. अब ये दूसरा प्रोजेक्ट है जिसके अंदर उन्होंने आईआरआर फाइंड किया हुआ है. अब अगर ये प्रोजेक्ट है, इसमें सेपरेट सेपरेट हर एक क्वेश्चन का अंदर, अब ये मिक्स स्ट्रीम है, तो इसके अंदर जब आप आईआरआर निकाल लेंगे तो आपके इनिशियल आउटले दैट इज 45,000. ठीक है, 45,000 इज इक्वल टू लाइक 28,000 डिवाइडेड बाय 1 प्लस जो भी आईआरआर है, आईआरआर की पावर 1 प्लस 12,000 डिवाइडेड बाय 1 प्लस आईआरआर की पावर 2 प्लस 10,000 एंड सो ऑन. ठीक है, तो उधर आप आईआरआर के फॉर्मूलाज जो हैं वो इस तरह लगा के आप फाइंड कर सकते हो, और मुख्तलिफ हिट एंड ट्रायल मेथड के थ्रू, और एट द एंड अप्रोक्सीमेशन के थ्रू ये आईआरआर की वैल्यूज निकाल सकते हो. दो रेट निकाल लें, दो से तीन रेट निकाल लें जिसमें वो ज़्यादा क्लोज क्लोज चला जाए. ठीक है, 45,000 के एक अमाउंट ऐसी हो जो 45,000 से ज़्यादा आ रही हो, मतलब एक आ रही हो आपके लेट से आपकी आ रही हो 46,500 आ रही हो, तो दूसरा रेट ऐसा होना चाहिए जिसके ऊपर आपका रेट आ रहा हो लाइक 42,000 या लेट्स से 44,100, इस तरह कोई रेट आ रहा हो,
क्योंकि फिर वो आपका अप्रोक्सीमेशन का फॉर्मूला बड़ी आराम से लग जाता है, ठीक है। फिर आप एक्सट्रीम्स का डिफरेंस निकालते हो, एक इसका डिफरेंस निकालते हो, यहाँ पर आपके पास दो रेट दिए होंगे, एक्स दिया होगा, उस तरह करके आप अप्रोक्सीमेशन का फॉर्मूला आप लगा सकते हो हर क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन का आई आर आर जो आ रहा है आपके पास 21.7% आ रहा है, उस लिहाज से आपका ये प्रोजेक्ट जो है ये बेहतर है एज कम्पेयर टू आई आर आर जो प्रोजेक्ट बी का, प्रोजेक्ट ए का निकला है। अब इसके अंदर अगर आप कॉन्ट्रास्ट देखें तो एनपीवी के अंदर भी, मतलब नेट प्रेजेंट वैल्यू के अंदर भी और प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स के अंदर भी, हम लोग सिलेक्ट कर रहे थे प्रोजेक्ट ए को, ठीक है। मैं देख भी लेता हूँ, जी प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स के अंदर भी ये थोड़ा सा डिफरेंस है आईआरआर का, और ये इस वजह से आपको काफी अच्छा पर्सपेक्टिव दे देता है एनपीवी में भी और प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स में भी, ठीक है। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स में भी और एनपीवी में भी आप प्रोजेक्ट ए को सिलेक्ट कर रहे थे, आईआरआर में आप सिलेक्ट कर रहे हैं प्रोजेक्ट बी, तो इस वजह से आईआरआर जो है टोटली डिफरेंट कैपिटल बजटिंग टेक्निक है, ठीक है। सो अब अगर आप जो है पे बैक पीरियड की बात करें तो 28,000 आप पहले साल में रिकवर कर रहे हैं, 12,000 आप दूसरे साल में रिकवर कर रहे हैं, तो आपके पास जो है 28 हो गया, 28, 38, 38, तो आप 30 दूसरे से तीसरे साल के दरमियान में जाके कहीं पर रिकवर करेंगे, ठीक है। सेकेंड ईयर में आप ऑलमोस्ट इसको क्या कर लेंगे, रिकवर कर लेंगे। और प्रोजेक्ट ए में अगर आप देखें तो 40,000, 28,000, 20, आप तीसरे साल में, थर्ड ईयर में जाके आप कर रहे हैं, तो उसमें भी आप जो आपका पे बैक पीरियड है उसमें भी आप प्रोजेक्ट बी को जो है वो सिलेक्ट कर रहे हैं। तो आईआरआर और पे बैक पीरियड में प्रोजेक्ट बी सिलेक्ट हो रहा है, एनपीवी और प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स में आप प्रोजेक्ट ए को सिलेक्ट कर रहे हो, ठीक है। तो दीज आर द डिफरेंस बिटवीन डिफरेंट कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स। इससे आगे मजीद जो है वो इनके दरमियान कंपेरिजन आ जाते हैं, ठीक है, और एनपीवी प्रोफाइल भी आ जाती है, जो मुख्तलिफ रेट्स के ऊपर हम एनपीवी निकालते हैं मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के, दैट इज़ अ वेरी कॉम्प्रीहेंसिव एक्सरसाइज। सो दिस इज ऑल अबाउट द वेरियस कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स टू एनालाइज द प्रोजेक्ट्स, ठीक है। आपने दो प्रोजेक्ट्स को सिलेक्ट कर, दो प्रोजेक्ट में से बेस्ट प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना है या प्रोजेक्ट्स को आपने सेलेक्ट करना है, तो उनके क्राइटेरिया क्या है, उनको सिलेक्ट कैसा करना है और उनके कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स क्या है। इसकी एंड पे थोड़ी सी इम्प्लीकेशन ये है कि आपने कभी भी लेट से कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है, किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना है, आप उसके अंदर सबसे इनिशियल इन्वेस्टमेंट करते हो वो आपके माइनस में होती है, आप अपनी पॉकेट से इन्वेस्टमेंट करते हो, फिर आप एस्टीमेट लगाते हो कि इस प्रोजेक्ट में से जो अभी जो लोगों ने इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया हुआ, जितनी उन्होंने अमाउंट इन्वेस्ट की हुई है उस पर उनको कितना रिटर्न होता गया, उस बेस पे आप अपने रिटर्न के अपने कैश इनफ्लोज के एस्टीमेट लगा के और उसके ऊपर आप जो है मुख्तलिफ कैपिटल बजटिंग के टेक्निक्स लगा कर उस प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटी बना सकते हो। आप देख सकते हो कि मैंने इस प्रोजेक्ट में एंटरप्रेन्योरल प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो, आपने किसी चीज़ में इन्वेस्ट करना है, किसी सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करना है, किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करना है, आप उसके अंदर उसके कैश फ्लोज की एस्टिमेट्स लगा के आप उनकी एनपीवी और आईआरआर फाइंड कर सकते हो। सो आपने कोई भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना है, किसी किसी बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट करना है, किसी फिक्स एसेट के अंदर इन्वेस्ट करना है, किसी भी चीज़ में जब आप इन्वेस्ट करते हो, किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर आप इन्वेस्ट करते हो, तो उसके अंदर मुख्तलिफ कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स लगा के आप उनकी फिजिबिलिटी और उनकी स्ट्रेंथ को चेक कर सकते हो, और उसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले ये डिसीजन मेकिंग करने के लिए कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स का आना और उनको अप्लाई करना एक अच्छे फाइनेंशियल मैनेजर की निशानी होता है, ठीक है। थैंक यू वेरी मच फॉर योर मदद।